मौजूद है। और प्रकृति से प्रेम की परंपराओं में सबसे उल्लेखनीय जो समाज है वो बिश्नोई समाज है। रूखों का रखवाला, पर्यावरण का पहरेदार। संयोग से मेरा रक्त संबंधित समाज से है। हमारे समाज के लोग जितने भी रीति रिवाजों का पालन करते हैं वो किसी न किसी मायने में पर्यावरण संरक्षण से जाकर जुड़ते हैं। गुरु जाम्बोजी की शिक्षाओं के कारण खेजड़ी से और हिरण से जो हमारा स्नेह का नाता बना है वो सब लोग जानते हैं। हमारे गांव वन्य जीवों के अभयारण्य